हरे कृष्णा, अस्ति समंसा, हरे कृष्णा। तो हरे कृष्णा एवरीवन, जय जगन्नाथ। ऑन बिहाफ ऑफ द परीक्षित फैमिली, टुडे माई सेल्फ स्वामीजीत आई एम गोइंग टू होस्ट दिस चैरियट्स ऑफ डिवोशन 2024, एज वी डिड लास्ट ईयर विद अ ग्रेट सक्सेस, विद द ब्लेसिंग्स ऑफ Lord Jagannath, Balabhadra, and Devi Subhadra. We immensely got love from all our participants last year, due to which we are conducting it in a similar manner this year as well. A 5-day class and a quiz contest at the end. So, Prabhuji has joined. Michael. So today with us, we have His Grace Sri Dauji Nityanand Prabhu. Hare Krishna Prabhu, Jai Jagannath, Dandavat Pranam. Please accept my humble obeisances. Prabhuji, am I audible? Yes, Prabhu. Yes. Hare Krishna Prabhu, Dandavat Pranam. Hare Krishna. So participants with us today, we have His Grace Sri Dauji Nityanand Prabhu. Dauji Nityanand Prabhu's most valuable introduction would be he is a great devotee. But for you all, his material introduction could get you some information about him. So Prabhuji has completed his BTech from NIT Rourkela and later worked in IBM for 3 years. Later, due to his own interests and maybe some work differences, he joined ISKCON to preach the message of Bhagavad Gita and the words of Lord. He has been preaching now for many years. He has been preaching in several institutes such as IIIT Pune, JEC Jabalpur, and IIIT Jabalpur. And he has been conducting value education contests and classes for school children for various years and various schools. So today we are honored that such a great devotee is connecting with us, and now we'll listen to him. Prabhuji. Hare Krishna. Thank you. Hare Krishna Prabhu. Manch Prabhu. And I thank Parikshit Incorporation for hosting this wonderful event, the Chariots of Devotion. So I welcome all the participants of this program. I really am very amazed that so many wonderful people have gathered to hear about Lord Jagannath. So I'll just offer my prayers, then we'll start. Om Jnana Timirandasya Jnananjana Shalakya Chakshur Unmilitam Yena Tasmai Shri Gurave Namah. Namo Vishnu Padaya Krishna Prasthaya Bhutale Srimate Bhakti Vedanta Swaminiti Namah. नमस्ते सारस्वती देवि गौरवाणी प्रचारिणि निर्विशेष शून्यवादी पाश्चात्य देशकारिणि जय श्री कृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधर श्रीवासादि गौर भक्तवृंद नीलाचल निवासाय नित्याय परमात्मने बलभद्र सुभद्राभ्याम जगन्नाथाय ते नमः। हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे। सो एज रथ यात्रा इज अप्रोचिंग, so the fervor of Lord Jagannath is at its peak. Many of you may be planning to go to Jagannath Puri to have darshan of Lord Jagannath on Rath. It is said, Rathetu Vamanam Drishtva Punarjanmana Vidyate. One who takes darshan of Lord Jagannath on Rath, so his stay in this material world ceases. Unka is bhautik duniya mein rehna khatam hone lagta hai. So today, I was given the topic by the organizers as Bhakta Vatsal Jagannath. So Lord Jagannath or Lord Krishna, the greatest quality of Lord Krishna or Lord Jagannath
इज हिज लव फॉर हिज डिवोटीज. उनका भक्त वत्सलता भगवान का सबसे उत्तम गुण है. तो आज हम कुछ भक्तों के बारे में सुनेंगे, भक्तों के साथ उनका आदान प्रदान के बारे में सुनेंगे. जैसे आप कई लोग आप उड़ीसा से होंगे तो आपको पता होगा भक्त सालवेग का एक सुंदर भजन है, एकाही तो भकत जीवना भकत निमंते तोरा शंख चक्र चिन्हा शंख चक्र चिन्हा भकत तो माता पिता भकत तो बंधु भकत निमंते तोर नाम कृपा सिंधु नाम कृपा सिंधु. सो दिस वेरी ब्यूटिफुल भजन ऑफ आवर ग्रेट पोएट डिवोटी पोएट सालवेग, इट टेल्स अबाउट लॉर्ड्स लव फॉर हिज डिवोटीज. भक्त तो माता पिता भक्त तो बंधु भक्त निमंते तोर नाम कृपा सिंधु. सो विल सी ईच वर्ड विल सी वन वन story of how Jagannath ji interacts with his devotees we will see. hum dekhenge to sabse pehla hum leela sunenge Jagannath ji ka ek bhakt jaise humne suna bhakat to mata pita. so hamare bhagwan aise hain ki unke bhagwan kisi bhakt ko apne mata ke roop mein swikar karte hain, kisi bhakt ko apne pita ke roop mein swikar karte hain. usi tarah se ek budhi aurat thi जगन्नाथपुरी में, उनका नाम था लांडी माता. सो शी वॉज अ वेरी ग्रेट डिवोटी ऑफ लॉर्ड जगन्नाथ एंड शी वुड लव लॉर्ड जगन्नाथ एज हिज सन. तो सब आप सब जानते होंगे जगन्नाथ जी प्रसिद्ध किसके लिए हैं, कोई बता सकते हैं जगन्नाथपुरी जो धाम है वो किस चीज के लिए प्रसिद्ध है? कई चीजों के लिए प्रसिद्ध है बट एक विशेष चीज है जो कि बाकी सारे धामों से जगन्नाथ जी जगन्नाथपुरी को अलग बनाता है, कोई बता सकते? अश्मित ने हाथ उठाया. यस प्लीज अश्मित यू कैन अनम्यूट एंड टेल. अश्मित यू कैन अनम्यूट एंड स्पीक इफ यू आर एबल टू अनम्यूट. बहुत लोगों ने हाथ उठाया. कैन दे नॉट अनम्यूट? I would organize this. Can they not unmute and speak? Okay, fine. I'm not getting much response. So Jagannath Puri सबसे प्रसिद्ध है प्रसाद के लिए. ऐसे बताया जाता है कि जो वृंदावन है वो भगवान का घर है और जो बालाजी है वहां भगवान बिजनेस करने जाते हैं, इसलिए कई लोग पैसा ज्यादा चाहिए तो बालाजी के पास जाते हैं. और श्री रंगम एक धाम है, वहां पे भगवान सोने के लिए जाते हैं, वहां पे भगवान सोए हुए फॉर्म में रहते हैं. और भगवान खाना खाने कहाँ जाते हैं? जगन्नाथपुरी जाते हैं. तो वहां पे भगवान को 56 भोग 16 बार लगता है. ऐसे बताया जाता है कि जगन्नाथ जी का हाथ कभी सूखता नहीं है. तो जो ये लांडी माता थी तो वो सोचती थी कि मेरा बेटा जो है वो 56 भोग खाता है 16 बार, उसका पेट का क्या होता होगा, इतना मिठाई खाता है, इतना भारी भरकम चीज खाता है, व्हाट वुड बी हैपनिंग टू हिज बेली. तो वो हर दिन क्या करती थी कि एक नीम का पेस्ट बना के लेके जाती थी और जगन्नाथ जी को भोग चढ़ाती थी कि मेरा बेटा ये खाएगा और उसका पेट ठीक रहेगा. तो ऐसे हर दिन वो जाती थी. एक दिन वैसे वो जा रही थी कि जो जगन्नाथ जो डोर पे जो डोर कीपर्स रहते हैं उसने इस बूढ़ी को रोक दिया और पूछे क्या है तुम्हारे हाथ में, क्या है? तो वो बोली कि ये मेरे बेटे के लिए है, मेरा बेटा का पेट ठीक रहे इसलिए मैं ये जो नीम का पेस्ट ये एक दवाई है वो मैं लेके जाती हूँ. तो डोर कीपर पूछे कहाँ पे आपका बेटा, कहाँ पे? तो वो माता जी बोली कि मेरा बेटा अंदर है, मेरा बेटा रत्न सिंहासन में बैठा हुआ है, तो उसको जाके मैं देना चाहती हूँ. तो वो डोर कीपर बोला कि अरे ये पागल हो गई, ये बुढ़िया पागल हो गई है, जगन्नाथ जी को किस चीज का कमी है, क्या वो ये नीम का पेस्ट खाने के लिए बैठे, जाओ भागो इधर से. तो वो अब उसके हाथ से लेके उस पेस्ट को फेंक देती है और उस बुढ़िया को भगा देती है. तो वो बुढ़ी रो रो के जाती है कि मेरा बेटा आज उसका पेट खराब होगा, ऐसे रो रो के अपने घर चली आती है.
तो इधर जगन्नाथ जी विरह में वेट कर रहे हैं कि मेरे माता को भगा दिया इन लोगों ने। तो जगन्नाथ जी जो उनके उनके माता के प्रेम को महसूस करने के लिए उसके घर में जाके प्रकट होते हैं, और ये लांडी माता जी का जो घर रहता है वो पूरा उज्जवल मान हो जाता है, इट बिकम्स कम्प्लीटली लाइटेंड, पूरा एफलजेंट हो जाता है उस वो घर। तो फिर लांडी माता को तो जगन्नाथ बोलते हैं कि माता, और जगन्नाथ जी बहुत ही सूखे हुए दिखते हैं, और वो अपने माता को बोलते हैं कि माता आज मैंने इतना खाया, बट आज मेरे को आपका पेस्ट नहीं मिला, नीम का पेस्ट नहीं मिला, तो मेरा पेट बहुत दर्द कर रहा है, दो मेरे को पेस्ट दो, वो दो दवाई दो मेरे को। तो फिर ऐसे बोलने से फिर ऐसे बोल के वो फिर अंतर ध्यान हो जाते हैं, जगन्नाथ जी अंतर ध्यान हो जाते हैं, और फिर जाके पहुंच जाते हैं राजा के पास। राजा के सपने में जगन्नाथ जी आते हैं, वो बोलते हैं कि मेरे ये माता वो हर दिन मेरे लिए ये पेस्ट बना के लेके आते हैं, और तुम्हारे द्वारपालों ने इसको रोक दिया, क्या हक है तुम्हारे द्वारपालों को इसको रोकने के लिए, जाओ मेरे माता को लेके आओ मेरे मंदिर में, वापस लेके आओ। तो फिर राजा उठते हैं, सुबह उठते हैं, और पूरे अपने सैन्य सामंत मंत्रियों के साथ ये लांडी माता के घर में आके पहुंचते हैं, और सब जाके उनके सामने पूरे दंडवत प्रणाम करते हैं, पूरा गिर जाते हैं जाके, और वो बोलते हैं कि माता आप इतने बड़े भक्त हैं कि जगन्नाथ जी आपके हाथ से दवाई स्वीकार कर रहे हैं, तो आपका ये जो घर है इसको हम एक मठ बना देंगे, और जब तक आप जिंदा हैं तब तक आप हर दिन जाइए और जगन्नाथ जी को ये दवाई खिलाइए, और जब आप नहीं रहेंगे तो आपके नाम से ये दवाई हर दिन जगन्नाथ जी को चढ़ता रहेगा। तो ये है जगन्नाथ जी का भक्त वात्सल्यता। एक साधारण बुढ़िया के प्रति भी जगन्नाथ जी का इतना प्रेम था कि उससे वो स्वीकार करते थे। तो भक्त तो माता पिता, तो डिवोटी ऑफ लॉर्ड बिकम्स द मदर एंड फादर ऑफ लॉर्ड जगन्नाथ। तो सच इज द वंडरफुल रिलेशनशिप, इतना असाधारण संबंध है, तो इसलिए हमें जगन्नाथ जी का भक्त बनने के लिए उत्साह होना चाहिए। तो दूसरा और एक लीला बताएंगे कि किस तरह से जगन्नाथ जी अपने भक्तों के साथ संबंध तो रखते हैं, बट भक्तों में कभी गर्व आता है तो भगवान सहते नहीं है। तो ऐसे एक भक्त रहते हैं, उनका नाम रहता है जगत सेठ। वो एक सेठ रहते हैं, बहुत बड़े बिजनेसमैन रहते हैं, और पूरा पूरा अच्छे से सज धज के जगन्नाथपुरी में आते हैं जगन्नाथ जी का दर्शन करने के लिए। और जब जगन्नाथ जी का दर्शन करते हैं तो फिर एक बहुत अच्छा डोनेशन देते हैं, और सारे पंडों को बुला के बोलते हैं कि मैं जगन्नाथ जी को 1 लाख रुपए का डोनेशन देना चाहता हूँ। तब के समय में 1 लाख रुपए बहुत बड़ा चीज होता था। तो बट वो एक कंडीशन रखते हैं, वो बोलते हैं कि ये 1 लाख आपको एक दिन में जगन्नाथ जी को खिलाना पड़ेगा, तभी जाके मैं 1 लाख रुपए दूंगा। तो फिर पंडा बोलते हैं कि ये 1 लाख रुपए में हम भगवान को क्या खिलाएंगे, इतना रुपए हम कहाँ से एक दिन में कैसे खर्चा कर लेंगे, क्या क्या खिलाएंगे भगवान को, सोना चांदी थोड़ी खिला सकते, हम खिलाएंगे तो चावल दाल या मिठाई कुछ खिलाएंगे, कुछ अच्छा खिलाएंगे, सोना चांदी थोड़ी खिला सकते। तो फिर बड़े जगत से तो बोले कि नहीं, अगर आपको 1 लाख रुपए चाहिए तो एक दिन में आपको जगन्नाथ जी को खिलाना पड़ेगा। तो फिर सारे जो पांडा थे वो विचलित हो गए, बोले कि कैसे करें, हाउ शुड वी डू। तो फिर जाके जो जो बड़ा पंडा रहते हैं उनके पास गए, और बड़ा पंडा जाके जगन्नाथ जी से जुहार होने लगे, बोले कि क्या प्रभु, कैसे कैसे हम आपका सेवा करें, ये देना चाहता है, सेवा करना चाहता है, बट कंडीशन रखता है कि ऐसे करोगे तभी जाके मैं सेवा सेवा दूंगा। तो फिर वो जाके जगन्नाथ जी के ऊपर ध्यान करने लगते हैं, और जगन्नाथ जी उनके सपने में आते हैं और बोलते हैं कि उस व्यक्ति से जाके बोलो कि मुझे एक पान देगा। तो फिर बड़ा पंडा बोलते हैं कि पान, एक पान 1 लाख रुपए का कैसे हो सकता है, एक पान तो कुछ पैसे का होता है, 1 रुपए का भी नहीं होता है, 1 लाख रुपए का कैसे होता है। तो जगन्नाथ जी बोलते हैं कि ये कोई वैसा वैसा पान नहीं है, ये विशेष पान है, इसमें जो चूना लगेगा वो गज मोती का चूना होना चाहिए। गज मोती क्या होता है, जो हाथी के सर में एक मोती मिलता है वो गज मोती बोला जाता है, और वो हर किसी हाथी के सर में नहीं मिलता, बहुत हजारों हजारों हाथियों में एक हाथी के अंदर वो मोती आता है। तो उस जगत सेठ को बोलो कि वो उस मोती का चूना लगा के उस पान पे लेके आएगा, और वो पान मुझे देगा, फिर आगे का सेवा मैं बताता हूँ उसको।
तो फिर जाके बड़ा पंडा जाके बोलने लगे, जगत सेठ के सामने बोलने लगे। तो जब जगत सेठ सुने तो उनका दिमाग पूरा भौचक्का रह गया। ही वॉज कम्प्लीटली टेकन अबैक कि दिस इज जगन्नाथ। इफ यू वॉन्ट टू चीट लॉर्ड जगन्नाथ, देन लॉर्ड इज द ग्रेटेस्ट चीटर। सो हु कैन बी मोर इंटेलिजेंट देन लॉर्ड। सो देन जब जगत सेठ को ये चीज पता चला तो वो पूरा उनका जो ईगो था पूरा डाउन हो गया। वो सोच रहे थे कि मैं जगन्नाथ जी को देने आया हूँ, बट जगन्नाथ जी को कौन दे सकता है? वो ही इज द प्रोपराइटर ऑफ, जैसे ईसा उपनिषद में बताया जाता है, ईसावासे मिदम सर्वम यत किंचित जगत त्याम जगत। ये दुनिया में जो भी कुछ है वो सब भगवान का प्रॉपर्टी है। सारा भूमि भोपाल का है। एवरीथिंग इज एक्चुअली प्रॉपर्टी ऑफ लॉर्ड। व्हाट वी कैन गिव? तो जब हम देते हैं जगन्नाथ जी को, कुछ देते हैं या कुछ सेवा करने का प्रयास करते हैं, हमारे अंदर कभी ईगो नहीं रहना चाहिए कि हम कुछ दे रहे हैं। हम क्या दे सकते हैं? हम सिर्फ जो भगवान ने हमें दिया है उसका हम कुछ मात्र हम भगवान को वापस दे सकते हैं। जैसे गंगा का हम पूजा करते हैं, तो कैसे पूजा करते हैं? गंगा का पानी तेरा तुझको अर्पण, क्या लगे मेरा, व्हाट इज ऑफ माइंड। तो ये हम सीख सकते हैं। फिर वो जगत सेठ क्या करते हैं, अपना सारा कीमती वस्त्र निकाल के पूरा एक साधारण वस्त्र में आते हैं, और जो वो पैसा दान देने के लिए आए थे वो जगन्नाथ जी को दान देके विनम्र भाव से वापस चले जाते हैं। और फिर वो एक विनम्र भक्त बन जाते हैं और बहुत अच्छे से भक्ति करने लगते हैं। तो ये हुआ हमारा दूसरा, दूसरे भक्त का चरित्र जिनका नाम है जगत सेठ। तो अभी हम तीसरे एक भक्त के बारे में, तीसरा एक बहुत सुंदर लीला सुनेंगे। तो ये लीला बहुत ही बहुत सुंदर है। तो जगन्नाथ जी को एक फूल बहुत पसंद है। कोई बता सकते हैं? कोई अनम्यूट करके बता सकते हैं? अगर अभी अनम्यूट कर सकते हैं, कोई बता सकते हैं जगन्नाथ जी का जो फेवरेट फूल क्या है? हाँ यस, तो अश्मित में फिर से जुई अच्छा जुई। और एक और कोई बताना चाहेंगे? ब्रह्मा कमल है ना, ब्रह्मा कमल, वैजंती ब्रह्मा कमल, अच्छा आपको वैजंती फूल सर। आपको और एक फूल के बारे में पता है? डायना, डायना, डायना पुष्प। जैसे साल्वेग का सुंदर भजन है कि नीलगिरि श्रीअंगे डायना केरी केरी। तो जो डायना है या दमन का फूल है वो बहुत ही प्रिय है जगन्नाथ जी। तो ये फूल कैसे आता है इसका हम थोड़ा कथा सुनेंगे। कहाँ से ये फूल कैसे आता है? ये फूल तो यहाँ का नहीं है, इस जगत का नहीं है, कहाँ से आता है, कैसे आता है, इसके बारे में हम सुनेंगे। तो जब जगन्नाथ जी रात में सोते हैं, एक ही भगवान है जो कि रात में सोने के समय उनका श्रृंगार होता है, जिसको कि बोला जाता है कि बड़ा श्रृंगार दर्शन। तो रात में भगवान सोते हैं और बहुत कम समय के लिए सोते हैं, 3 घंटे के लिए भगवान सोते हैं, और तब उनका बड़ा श्रृंगार दर्शन होता है। और जब सुबह भगवान का दर्शन के लिए पट खुलता है, तो वो जो बड़ा श्रृंगार दर्शन के समय पे जो जगन्नाथ जी को जो चूड़ा पहनाया जाता है, वो चूड़ा जो रहता है वो जाके किस राजा को दिया जाता है, कभी बिमला जी को दिया जाता है, कभी किसी को दिया जाता है। तो एक बार ऐसे होता है कि जब जगन्नाथ जी का पट खुलता है तो वो भगवान के सर से जो चूड़ा है, जो डेकोरेटिव फ्लावर है, वो गिरा हुआ रहता है। और वो जो गिरा हुआ रहता है उस चूड़ा को लेके जो बड़ा पंडा रहते हैं वो राजा के पास लेके जाते हैं। तो उस समय जो गजपति महाराज थे वो सट्टा खेलने में उनको बहुत रुचि था, सट्टा खेलने में उनको बहुत रुचि था, क्योंकि वो क्षत्रिय थे, क्षत्रिय सट्टा खेल सकते हैं। जैसे हम सुनते हैं पांडव युधिष्ठिर महाराज खेलते हैं, तो सारे कौरवों के साथ खेलते हैं और हार जाते हैं और फिर उनको पूरा राज्य देना पड़ता है। उसी तरह से ये राजा जो थे गजपति महाराज, वो सट्टा खेलने में उनको बहुत रुचि था, तो वो सट्टा खेल रहे थे। तो जब सट्टा खेल रहे थे पूरा उनका माइंड एब्जॉर्ब था खेल पे, और तभी कोई आता है और बोलता है कि महाराज ये जगन्नाथ जी का प्रसाद है। तो फिर महाराज सोच नहीं पाते कि क्या करें, और फिर क्या करते हैं, अपना बाएं हाथ जगह वो प्रसाद की तरफ बढ़ा देते हैं और बाएं हाथ में जगन्नाथ जी का प्रसाद को लेते हैं। और फिर जब वो देखते हैं कि क्या है करके, फिर घूम के देखते हैं तो देखते हैं ये तो जगन्नाथ जी का चूड़ा है, ये तो महाप्रसाद है।
तो मैंने महाप्रसाद का अपमान किया, बाएं हाथ में मैंने महाप्रसाद को पकड़ लिया है, कैसे क्या करूं मैं? फिर वो पूरा अपना खेल छोड़ के जाके पूरा खेल भूल जाते और फिर सोचते हैं कि मुझे प्रायश्चित करना पड़ेगा। क्या प्रायश्चित करूं, क्या ये शरीर छोड़ दूं मैं या शरीर दे दूं? तो फिर सोचते हैं कि मैंने जिस हाथ से जगन्नाथ जी का प्रसाद का अपमान किया है, मुझे उस हाथ को काटना पड़ेगा। बट कैसे काटें, कैसे अपने हाथ से थोड़ी काट सकते हैं? तो फिर वो एक प्लान बनाते हैं कि कैसे अपने हाथ को काटेंगे करके। तो फिर वो अपने मंत्री को बुलाते हैं और मंत्री को बुला के बोलते हैं कि मंत्री मैं कुछ दिन से रात को सो नहीं पा रहा हूँ। तो मंत्री बोलते हैं क्यों महाराज, क्या हो गया, कौन आपको परेशान कर रहा है? तो राजा बोलते हैं कि मंत्री हर दिन रात को एक भूत आता है और वो अपना हाथ मेरे तरफ बढ़ाता है और उस हाथ से मैं बहुत डर जाता हूँ, भूत का हाथ है तो मैं डर जाता हूँ और फिर रात में मैं सो नहीं पाता हूँ, तो कुछ करो मेरे लिए। तो फिर मंत्री बोलता है कि ठीक है महाराज, आप चिंता मत कीजिए, आज आपके जगह मैं सोता हूँ, आज आप दूसरे जगह में सोइए और मैं सोता हूँ, उस व्यक्ति का हाथ आने दीजिए और मैं देखता हूँ क्या करना है। तो फिर मंत्री सो जाता है और राजा फिर, तो जब रात का समय आता है तो जैसे ही राजा ने बताया था, एक हाथ आता है, हाथ बढ़ता है मंत्री की तरफ और मंत्री देखता है कि हाथ है और वो पूरा प्रिपेयर्ड रहता है, उसके पास तलवार रहता है, पूरा धार वाला तलवार रहता है और वो हाथ को लेता है, थर्ड से जय जगन्नाथ बोल के हाथ को काट देता है और काट देता है और फिर काट के फिर सोचता है कि वाह आज मिशन अकम्प्लिश्ड। तो फिर जब देखता है किसका हाथ है, किसका हाथ है, कैसा हाथ है, देखता है तो उसको समझ आता है कि ये कोई साधारण हाथ नहीं है, ये तो महाराज का हाथ है। तो फिर तब वो समझता है कि मैंने क्या कर दिया, मैंने क्या कर दिया, मैंने अपने महाराज के हाथ को काट दिया। तो फिर जाके फिर राजा आते हैं तो राजा रो रहे होते हैं, दर्द दर्द से रो रहे होते हैं, बट फिर भी उनके अंदर खुशी रहती है कि मैंने अपना प्रायश्चित कर लिया, जगन्नाथ जी का प्रसाद का मैंने अपराध किया था तो मैंने प्रायश्चित कर लिया। तो फिर तो राजा क्या करते हैं, उस हाथ को क्या करते हैं, वो जमीन के अंदर गाड़ देते हैं, जमीन के अंदर उनका जो गार्डन रहता है उसमें अपने हाथ को गाड़ देते हैं और हाथ को गाड़ देते हैं। फिर राजा कई दिनों तक बाहर नहीं जाते क्योंकि कैसे जाएंगे, अपना हाथ एक हाथ नहीं है, लोग पूछेंगे क्या हुआ महाराज, कैसे ऐसे हुआ, तो कैसे जाएंगे। तो फिर कुछ फिर राजा देखने लगे जहां पे उन्होंने उस हाथ को डाला था वहां पे एक छोटा सा पौधा उगने लगा था, एक सुंदर सा छोटा सा पौधा उगने लगा था और फिर उगने लगा। फिर राजा उसको पानी देते हैं, वो उगता है उगता है उगता है। फिर कुछ समय के बाद राजा देखते हैं कि उस पेड़ में बहुत सुंदर सुंदर पुष्प आने लगते हैं और वो जो पुष्प का सुगंध रहता है वो पूरा असाधारण रहता है, वो पूरे पूरे पैलेस को, पूरे राजमहल को सुशोभित कर देता है, इतना सुंदर गंध रहता है उस फूल का। तो फिर राजा सोचते हैं कि राजा चौंक जाते हैं, राजा सोचते हैं कि कहाँ से फूल है, ये फूल तो मैंने कभी देखा नहीं है, मैंने कभी सुना भी नहीं इस फूल के बारे में, ये कैसे फूल है? तो फिर महाराज सोचते हैं कि अभी तो फिर बढ़ने देते हैं उस पेड़ को। फिर वो पेड़ बढ़ता है, धीरे धीरे बढ़ता है बढ़ता है, उसमें बहुत सुंदर सुंदर फूल आने लगते हैं और बहुत सुशोभित हो जाते हैं। फिर राजा के मन में इच्छा आता है, राजा इच्छा करते हैं कि मैं ये फूलों का एक माला बनाऊंगा और जगन्नाथ जी को अर्पण करूंगा, तो ऐसा सोचते हैं। तो फिर राजा वेट करते हैं कि कब तक वो फूल बहुत सारे हो जाएंगे और मैं एक माला बना के अर्पण करूंगा। तो एक ही दिन राजा ऐसे सोच रहे थे, जब नेक्स्ट डे सुबह उठे तो देखते हैं कि वो पेड़ पूरा खाली, पेड़ पत्ते सारा खाली, कोई एक भी पुष्प नहीं है, एक भी पुष्प नहीं है उधर। तो फिर राजा चौंक जाते हैं और बहुत गुस्सा हो जाते हैं, राजा बोलते हैं किसने चोरी किया, किसने, कोई साधारण व्यक्ति तो आके चोरी नहीं कर सकता। फिर राजा उस माली को पकड़ते हैं जो वो गार्डन में सेवा कर रहा रहता है, उस माली को पकड़ते हैं, तुमने चोरी किया है, ये पुष्प मैं जगन्नाथ जी को देने वाला था, इतने सुंदर पुष्प थे, इतने सुगंधित पुष्प थे, मैं जगन्नाथ जी को देने वाला था, तुमने इसको चोरी कर लिया है, कहाँ चोरी किया है, कहाँ रखा। तो ऐसे धमकाने लगे उस माली को। तो फिर माली डर गया, माली बोला महाराज मेरे को कुछ पता नहीं है, मैं कुछ नहीं किया, मैंने कुछ भी नहीं किया। फिर राजा ऐसे गुस्सा करते हुए उसको जेल में डाल देते। तो फिर माली जगन्नाथ जी से प्रार्थना करने लगता है कि हे जगन्नाथ, मैंने कुछ भी नहीं किया है,
आप सब जानते हैं, आप सर्वज्ञ हैं, मैंने कुछ भी नहीं किया, पर महाराज मेरे ऊपर संदेह कर रहे हैं। तो ऐसे वो प्रार्थना करने लगते हैं। तो फिर उसी दिन रात को जगन्नाथ जी राजा के सपने में आते हैं और राजा के सपने में आके बोलते हैं कि राजा मैं आपके भक्ति से इतना प्रसन्न हूँ, आपने मेरे प्रसाद का अनादर किया तो पश्चाताप करने के लिए आपने अपना हाथ को काट दिया और जिस जगह तुमने आपने इस हाथ को डाला है वहां पे एक बहुत सुंदर पुष्प का वृक्ष उग रहा है। वो पुष्प का वृक्ष इस दुनिया का नहीं है, वो स्वर्ग लोक का है, वो स्वर्ग लोक का है और ये पुष्प मेरे को बहुत प्रिय है और आपने इच्छा किया कि इस पुष्पों का इस फूलों का माला आप मेरे को अर्पण करेंगे, इसलिए मैं स्वयं गया था, मैं स्वयं मेरे भ्राता के साथ गया था और मैंने स्वयं उस पुष्प को चोरी किया है और अब उसका माला पहना के मैं खुद पहना हूं। तो फिर महाराज उठे और फिर जाके जगन्नाथ जी का दर्शन करने गए और पंडित से चेक किए तो सच में जगन्नाथ जी उस असाधारण पुष्पों के माला को पहने हुए थे और सारे पांडा भी, जो जितने पंडा थे सब भी हैरान है, ये कहाँ से आए, कौन लेके आया, किसने दिया, सब हैरान थे। तो तब से अभी तक वो जो दिन है उसको दमना चोरी उत्सव के नाम से पालन किया जाता है। और वो जो गार्डन था जहाँ पे वो पेड़ उगा था, जहाँ पे राजा ने अपने हाथ को दफनाया था, उस गार्डन का नाम बन जाता है जगन्नाथ बल्लभ गार्डन। आप लोग सब जानते होंगे, लेफ्ट हैंड साइड में आता है, जब हम रथ यात्रा में निकलते हैं तो लेफ्ट हैंड साइड में आता है जगन्नाथ बल्लभ गार्डन, तो वहां पे उगता है। और अभी हर जो अप्रैल महीने में जो एकादशी आता है, द्वादशी त्रयोदशी के तिथि में अभी भी दमन चोरी उत्सव होता है। सारे पंडा क्या करते हैं, जगन्नाथ जी और बलदेव जी का जो उत्सव विग्रह है उसको लेके जाते हैं और रात में वहां सो जाते हैं और रात में चोरी करते हैं सारे फूल वहां के और फिर जगन्नाथ जी को उसके पुष्प के माला पहनाते हैं और फिर उनको वापस लेके आते हैं मंदिर में, श्री मंदिर में लेके आते हैं और बोलते हैं चोर है, चोर, ये लोग चोरी किए हैं, ये लोग गार्डन से पुष्प चोरी किए हैं, तो ऐसे बोलते हैं और फिर भगवान को भोग लगाते हैं और ये उत्सव होता है। तो ये आप समझ सकते हैं कि कितना जगन्नाथ जी का प्रेम होगा उनके भक्तों के प्रति, कि स्पेशली जो राजा रहते हैं, जो गजपति महाराज रहते हैं, वो सर्वप्रथम सेवक होते हैं, जगन्नाथ जी के सर्वप्रथम सेवक होते हैं। तो ये हमने एक कथा सुना गजपति महाराज का, कैसे ये जो दायना पुष्प है, दमन का पुष्प, कैसे इस दुनिया में अवतरित हुआ जगन्नाथ जी के प्रसन्नता के लिए, ये हमने सुना। और एक हम छोटा सा लीला सुनेंगे, कैसे जगन्नाथ जी जो एक भक्त के जरूरतें रहते हैं उसको जगन्नाथ जी कैसे पूरा करते हैं। तो ये एक लीला है एक गीता पंडा के नाम का। एक ब्राह्मण रहते थे, उनका नाम था अर्जुन मिश्र। और ये जो ब्राह्मण थे ये बहुत ही विरक्त ब्राह्मण थे और उनका एक गुण था कि वो हर दिन भगवत गीता पढ़ते थे और भगवत्ता का गान करते थे और भिक्षा करने जाते थे और भिक्षा करके जब आते थे, जो भी होता था वो अपने घर में अपने पत्नी को देते थे, उससे उनका घर चलता था। तो ऐसे थे वो, बहुत ही विरक्त थे। तो एक दिन क्या होता है कि बहुत बारिश होता है, पूरी में बहुत बारिश होता है, कई दिनों तक बारिश चलता रहता है और इतना बारिश होता है कि वो भिक्षा के लिए निकल नहीं पाते। और भिक्षा के लिए निकल नहीं पाते तो भिक्षा जो उनके घर में जो धान्य सब कुछ रहता है वो सब खत्म होने लगता है, सब खत्म होने लगता है। तो फिर उनके पत्नी उनको बोलती है कि कृपया आप जाइए, कुछ कीजिए, हमारे पास कुछ खाने के लिए है नहीं, हमारे बच्चे क्या खाएंगे, हमारे 3 बच्चे हैं, क्या खाएंगे वो लोग। तो फिर ऐसे बोलते हैं तो गीता पंडा बोलते हैं कि चिंता मत कीजिए, भगवान भगवत गीता में बोलते हैं अनन्यस चिंतयन्तो माम ये जना परिउपासते तेसाम नित्याभियुक्तानां योगक्षेम भामिहम। भगवान बोलते हैं कि जो अनन्य रूप से मेरी भक्ति करता है उसका मैं जो है उसको मैं प्रोटेक्ट करता हूँ और जो नहीं है उसको मैं लाके देता हूँ, आप चिंता मत कीजिए, भगवान सब अरेंज करेंगे, हम भगवान का भक्ति कर रहे हैं, आप चिंता क्यों कर रहे हैं। तो जब ऐसे बोलते हैं तो उनकी पत्नी पूरा क्रुद्ध हो जाती है, पूरा गुस्से से लाल लाल हो जाती है और बोलती है कि
तुमको मैं बोल रहा हूँ जाने के लिए, जाओ तो नहीं जा रहे हो, और फिर उस मेरे को गीता का उपदेश सुना रहे हो। तो फिर वो क्या करती है कि जो गीता को अर्जुन मिश्रा दिखा रहे थे उसी गीता के ऊपर वो तीन ऐसे ऐसे गुस्से से लाइन खींच देती है, उसको काट देती है। जैसे काट देते हैं ना कभी कभी, जब कोई गलत आंसर लिखता है तो टीचर कैसे काट देती है, तो वैसे वो काट देती और काट दे के फिर जाके सो जाती। और फिर अर्जुन मिश्रा भी जाके विश्राम करने लगते हैं। फिर जब अर्जुन मिश्रा सब विश्राम कर रहे रहते हैं, तब क्या होता है कि दरवाजा खटखट होता है, दरवाजा खटखट होता है, और फिर उनकी पत्नी उठती है और देखती है कि कौन है। तो फिर जब देखती है तो देखती है कि दो सुंदर बालक है, बहुत सुंदर बालक है, एक गोरा है एक काला है, एक सांवला है, और बहुत घुंघराले बाल है, बहुत सुंदर दो लड़के रहते हैं। और उनके साथ वो लेके आए हुए रहते हैं बहुत सारे खाने के पदार्थ, धान, चावल, दाल, शुगर, सब कुछ, सारे जो सब्जी रहते हैं सब कुछ लेके आए हुए रहते हैं। और फिर वो डर डर के उनको माता जी को दे रहे हैं कि लीजिए लीजिए, आपके लिए आपके पति के मित्र ने भेजा है, लीजिए और आप अच्छे से बना के और खाइए। तो फिर पत्नी पूरा चौंक जाती है, पूरा खुश हो जाती है, तो बोलती किसने भेजा किसने भेजा। तो वो बच्चे बोलते हैं कि ये आपके पति के मित्र ने भेजा है, आप बना के खाइए। तो फिर पत्नी बोलती कि आप दोनों भी रुक जाओ, मैं प्रसाद बनाती हूँ, आप लोग आके जाना। तो फिर वो जो काला कलर का लड़का रहता है वो बोलता है नहीं नहीं मेरा जीव कटा हुआ है, मैं नहीं खा सकता, आप बना के खाइए, हम जाते हैं, हम मेरा जीव कटा हुआ है। तो फिर इनको कुछ समझ नहीं आता पत्नी को, फिर बोलते ठीक है ऐसे बोल के वो दोनों बच्चे निकल जाते हैं। और फिर ये जाके अच्छे से प्रसाद बनाने लगती है, और प्रसाद बना के जब अर्जुन मिश्रा उठते हैं तो देखते हैं कि इतना सुंदर प्रसाद बनाया हुआ रहता है, पूरा सुगंध आ रहा है चारों तरफ से, और उनके बच्चों को सबको खिलाते हैं। फिर अर्जुन मिश्रा बोलते हैं कि कहाँ से ये सब चीज आया है। तो वो उनकी पत्नी बोलती है कि दो बच्चे आए थे और बच्चे बोल के गए कि आपके मित्र ने ये भेजा है। कौन है वो मित्र, कौन है वो महान मित्र जो आप हमारे लिए इतना कुछ भेजा है। तो फिर अर्जुन मिश्रा बोलते हैं ऐसा तो मेरा कोई मित्र है नहीं जो भेजेगा। तो फिर बोलते हैं कि कैसे थे वो बालक, कैसे थे। तो बोलते कि एक बालक सांवला कलर का था, बहुत सुंदर था, कमल जैसे आंखें थे उसके, पूरे सुंदर घुंघराले बाल थे, और दूसरा था पूरा गोरा था और बहुत सुंदर था। तो फिर अर्जुन मिश्र समझ गए ये कोई साधारण नहीं है, ये स्वयं भगवान ही आए थे, भगवान ही हमारे जरूरतों को पूरा करने के लिए भगवान आए थे। तो फिर और पूछने लगे। तो पत्नी बोलने लगी, एक वो जो काला वाला लड़का था वो बोलने लगा कि मेरे जीभ में कटा हुआ है, मैं कुछ बोल नहीं सकता, तो मैं खा नहीं सकता, मैं जा रहा हूँ। तो फिर अर्जुन मिश्रा समझ गए कि जो भगवत गीता है वो भगवान का वाणी है, वो भगवान के श्री मुख से निकलता है, और उनके पत्नी ने उसको काट दिया था, ऐसे ऐसे काट दिया था, इसीलिए उनके मुंह में कटा हुआ है। तो फिर वो समझ जाते हैं कि भगवान स्वयं, कृष्ण बलराम जगन्नाथ बलदेव स्वयं आए थे अपने भक्तों के जरूरतों को पूरे करने के लिए। तो फिर दोनों पति पत्नी पूरा आनंद से विभोर हो जाते हैं, और फिर जगन्नाथ जी का दर्शन करने जाते हैं। और जब जगन्नाथ जी का दर्शन करने जाते हैं तो देखते हैं जगन्नाथ जी के मुंह के नीचे तीन लाइंस लगे हुए थे। तो फिर समझ जाते हैं, अब वो उनकी पत्नी बहुत ही अपने आप को क्षमा प्रार्थना करते हैं जगन्नाथ जी से, और उनका श्रद्धा जो रहता है जगन्नाथ जी के ऊपर वो बढ़ जाता है। तो इससे हम समझ सकते हैं कि अगर हम सही में भगवान का भक्ति कर रहे हैं, भगवान के नामों का जप कर रहे हैं, भगवान भक्तों के कहे हुए पद चिन्हों पे हम चलने का प्रयास कर रहे हैं, तो श्योरली कृष्णा विल प्रोटेक्ट, कृष्णा विल श्योरली मेंटेन अस, दैट इज कृष्णास प्रॉमिस इन भगवत गीता। सो दिस वी अंडरस्टैंड फ्रॉम दिस स्टोरी ऑफ गीता पंडा। ओके, सो नाउ आई विल मूव टू वन वंडरफुल, वेरी वेरी वंडरफुल स्टोरी ऑफ श्री जयदेव गोस्वामी। तो आप लोग शायद नरसिम्हा आरती सुने होंगे, आप जब परीक्षित इनकॉर्पोरेशन से आप एसोसिएट हुए होंगे तो आपने नरसिम्हा आरती सुने होंगे, तब कर कमल वरे नखाम अद्भुत श्रृंगाम दलिता हिरण्य कशिपु तनु भृंगाम। तो ये जो प्रार्थना है ये जयदेव गोस्वामी के द्वारा लिखित है। तो ये जो जयदेव गोस्वामी है ये जगन्नाथ जी के परम भक्त थे, और वो जगन्नाथ बहुत पहले अराउंड 11वें या 12वें शताब्दी में इस धराधाम पे अवतरित हुए थे। तो
तो ये जयदेव गोस्वामी कौन है और इनका क्या विशेषता है, हम थोड़ा सा आज हम डिस्कस करेंगे। तो ये जो जयदेव गोस्वामी के माता पिता रहते हैं, उनके माता पिता का नाम रहता है भोजदेव और उनके माता का नाम रहता है वामदेव। तो ये दोनों बंगाल में रहते हैं और बहुत भगवान के जगन्नाथ जी के बहुत श्रद्धालु भक्त रहते हैं। तो एक बार, और उनका कोई पुत्र नहीं रहता, उनका कोई पुत्र नहीं रहता और वो बहुत हमेशा प्रार्थना करते रहते हैं कि हमारा कोई पुत्र हो जाए। तो एक बार वो जगन्नाथ जी के पास आते हैं, जगन्नाथ पुरी में आते हैं, दर्शन करते हैं और बहुत बहुत अच्छे से दर्शन करते हैं, बहुत प्रेम पूर्वक दर्शन करते हैं और पुत्र का इच्छा करके जाते हैं। तो फिर जाने के बाद ही उनको एक पुत्र होता है। तो जब वो जब पुत्र होता है तो समझ जाते हैं ये जगन्नाथ जी का प्रसाद है हमारे लिए। तो इसीलिए वो उस बेटे का नाम रखते हैं जय देव। जय मतलब जय जगन्नाथ और देव मतलब जगन्नाथ जी। तो ऐसे जयदेव करके उनका नाम रखते हैं, उस पुत्र का नाम रखते हैं। और वो जो पुत्र रहते हैं वो बहुत ही विरक्त रहते हैं और बचपन से ही उनके अंदर शुद्ध भक्त का लक्षण दिखने लगता है। ये वो इतने विरक्त रहते हैं और वो इतना सुंदर रहते हैं। तो एक बहुत बहुत ही सुंदर रहते हैं और बहुत ही विरक्त रहते हैं। तो एक बार क्या होता है कि जब उनके दोनों माता पिता गुजर गए रहते हैं, कि एक उनका एक पड़ोसी रहता है, निरंजन करके एक पड़ोसी रहता है, और वो सोचता है ये जयदेव के पास बहुत धन है और इसको कुछ धन का पड़ा नहीं है, इतना विरक्त है, तो मैं इसका पैसा कुछ झूठ बोल के लूट लेता हूँ। तो फिर वो आता है जयदेव के पास, जयदेव गोस्वामी के पास आता है और बोलता है कि देखो तुम्हारे पिता ने मेरे से इतना कर्जा लिया था और कर्जा वापस नहीं किया है, तो दो मेरे को कर्जा वापस करके दो। तो फिर जयदेव गोस्वामी बोलते हैं ठीक है, आपको अगर लेना है तो ले लो, हमारे तिजोरी से जो धन लेना है वो ले लो, कोई चिंता की बात नहीं है। तो फिर वो पूरा चौंक जाता है, वो निरंजन चौंक जाता है कि अरे ये जयदेव गोस्वामी तो जितना मैंने सोचा था उससे भी ज्यादा विरक्त निकले। तो फिर वो खुश हो जाता है और फिर लूटने लगता है, जितना तिजोरी में सब था सब लेने लगता है। तभी एक व्यक्ति भाग भाग के आता है और बोलता है कि साहेब साहेब साहेब। तो निरंजन बोलता है क्या हुआ क्या हुआ, उसका नौकर आया हुआ रहता है और बोलता है क्या हुआ क्या हो गया। तो बोलता है कि साहेब आपका घर जल गया है। तो फिर ये निरंजन पूरा डर जाता है, बोलता है कि मैंने झूठ बोल के ये जयदेव से उसके पैसे लेने का प्रयास किया और इतने में मेरा घर जल गया है। इंस्टेंट रिएक्शन, इंस्टेंट इंस्टेंट बोलते हैं ना, एवरी एक्शन हैज इक्वल एंड ऑपोजिट रिएक्शन, तो इंस्टेंट रिएक्शन उसको मिल गया। तो फिर वो जाके भाग भाग के गया अपने घर में और देखने गया कि क्या हुआ है क्या हुआ है। फिर देखा और वापस आया तो फिर जयदेव गोस्वामी बोलते हैं कि अगर तुम्हें अपना लॉस का भरपाई करना है तो जो बचा है तिजोरी में वो भी ले लो। तो बोलता है नहीं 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 और नहीं लूंगा और नहीं लूंगा। तो पूरा बोलते हैं ना, दूध का छला छाछ को भी फूक फूक के पीता है। तो फिर वो डर गया। तो इससे हम समझ सकते हैं कि अगर शुद्ध भक्तों के प्रति हम कोई भी चीज करते हैं, भगवान इमिडिएटली हमें दंड दे सकते हैं। इसलिए हमें भक्तों के प्रति अपराध करने में बहुत ये रहना चाहिए, वी शुड बी वेरी केयरफुल नॉट टू हार्म एनी अदर लिविंग एंटिटी, नाइदर स्पेशली डिवोटीज, वी शुड बी वेरी केयरफुल इन डीलिंग विद देम। तो ऐसे रहते हैं जयदेव। और तो जयदेव गोस्वामी जो जब जो उनका घर था वो गंगा के तट पे था, तो जयदेव गोस्वामी चल के जाते थे कुछ किलोमीटर गंगा गंगा के पास और गंगा में स्नान करने जाते थे। तो एक बार गंगा उनके सपने में आई, बोली कि आपको इतना दूर चल के आने का जरूरत नहीं है, मैं आके इस कुएं में ही, आपके घर के पास जो कुआं है उसी में ही मैं आ गई हूँ, आप उसी में ही स्नान करेंगे तो भी चलेगा। देखिए जो शुद्ध भक्त ऐसे होते हैं जो पूज्य नदियां भी हैं वो उनका चरण धोने के लिए आतुर रहते हैं। सो दैट इज द ग्रेटनेस ऑफ प्योर डिवोटीज। सो सो लाइक दिस जयदेव गोस्वामी वॉज वेरी वेरी वंडरफुल एंड ही वॉज एंड हाउ ही गेट्स हिज वाइफ ऑल्सो इज वेरी वंडरफुल। तो एक बार क्या होता है कि जयदेव गोस्वामी जगन्नाथ पुरी गए गए हुए रहते हैं। तो ये तो बाद की बात है, पहले एक व्यक्ति रहते हैं, उनका नाम रहता है सुदेव शर्मा, और वो जगन्नाथ जी से प्रार्थना करते हैं कि मेरा कोई संतान हो जाए, अगर अगर पुत्र होगा
तो वो मैं आपके सेवा में आपके पुजारी बना के आपको सौंपूंगा, और पुत्री हुआ तो मैं देवदासी के रूप में आपको सौंप दूंगा, जो भी होगा वो आपके लिए ही है। तो ऐसे करके वो एक पद लोटस का फूल रहता है, वो भगवान को चढ़ाते हैं, बोलते हैं कृपया मेरे को कोई संतान दीजिए। तो फिर उनके पास एक बेटी होती है, बहुत सुंदर बेटी होती है, और उसका नाम वो रखती है पद्मावती। तो फिर जब वो बेटी बड़ी हो जाती है तो उसको लेके वो जगन्नाथ जी के पास आते हैं और बोलते हैं कि ये बेटी आपका है, आप इसको संभालिए। तो फिर जगन्नाथ जी सपने में आके बोलते हैं कि आप ये जो बेटी है आपकी, इतनी जो सुंदर बेटी है, उसको जाके इस जयदेव गोस्वामी को देके आओ, ये बहुत ही अच्छा भक्त है, मेरा परम शुद्ध भक्त है, उसको जाके देके आओ। वो लेगा नहीं बट फिर भी आपको देना है उसको। तो फिर वो सुदेव शर्मा ढूंढने लगते हैं कि जयदेव कहाँ है, जयदेव कहाँ है, पूछने लगते हैं। फिर जब वो जयदेव मिलते हैं तो उनको बोलते हैं कि ये जो बेटी है ये जगन्नाथ जी ने आपके लिए भेजा है, ये आपकी पत्नी बनेगी, अभी आपको उसको संभालना है। तो जयदेव गोस्वामी इतने विरक्त थे, बोले नहीं नहीं मुझे नहीं चाहिए, मुझे नहीं चाहिए, आप लेके जाइए, आप लेके जाइए। तो फिर सुदेव शर्मा बोलते हैं कि नहीं नहीं ये जगन्नाथ जी ने आपके लिए भेजा है, ऐसे बोल के वो लड़की छोड़ के भाग जाते हैं। तो फिर जयदेव गोस्वामी सोचते हैं कि अभी इसका क्या करूं मैं, इस कहां लेके जाऊं इस लड़की को। तो फिर जगन्नाथ जी, जब मैं तो कहीं पे भी सो जाता हूँ, इसको कहाँ से मैं घर बना के दूं। तो फिर जब रात में विश्राम कर रहे रहते हैं, सोचते हैं कि मैं विश्राम करूंगा और जब रात का समय रहेगा तो मैं भाग जाऊंगा, तो ऐसे सोचते हैं। तो ऐसे जगह ऐसे जयदेव गोस्वामी सोचने लगते हैं। फिर जब सोए हुए रहते हैं तो जयदेव गोस्वामी के सपने में जगन्नाथ जी आते हैं, जगन्नाथ जी आते हैं और बोलते हैं कि ये जो लड़की है ये आपके भक्ति में कभी बाधा नहीं देगी, आप चिंता मत कीजिए और ये आपके भक्ति में आपको मदद करेगी। तो ऐसे करके जयदेव गोस्वामी उनके पत्नी से मिलते हैं, और वो दोनों इतने अच्छे टीम रहते हैं कि जब भी जयदेव गोस्वामी लिखते रहते हैं, कोई कविता लिखते रहते हैं, कोई कविता डिक्टेट करते हैं तो पद्मावती लिखती थी, और जब जब जयदेव गोस्वामी कोई कविता का गान कर रहे रहते हैं तो पद्मावती नृत्य करती थी भगवान के लिए। तो इतना, बट हम जयदेव गोस्वामी के बारे में क्यों इतना डिस्कस कर रहे हैं, क्योंकि जयदेव गोस्वामी ने एक कॉम्पोजिशन लिखा था जिसका नाम है गीत गोविंद, और वो जगन्नाथ जी को बहुत प्रिय है, आप सोच भी नहीं सकते कितना प्रिय है। इतना प्रिय है कि जगन्नाथ जी सुबह शाम दोनों बार इसको सुनते हैं, इतना प्रिय है। तो ये जयदेव गोस्वामी गीत गोविंद को लिखते हैं, और वो पुरी में, जगन्नाथ पुरी में इतना प्रचलित हो गया था एक समय पे कि हर कोई गाने लगा था, हर कोई, हर किसी को आता था। तो एक बार क्या होता है कि कुछ चोर एक घर में घुस जाते हैं और उस घर से सब कुछ चोरी करते हैं, सोना चांदी जो भी मिलता है सब चोरी करते हैं, और उसके साथ उनको एक पत्थर मिलता है, काला कलर का पत्थर मिलता है, और उनको समझ नहीं आता ये क्या रहता है। तो फिर वो पत्थर को लेके जाते हैं और सोचते हैं कि अरे ये पत्थर का क्या होगा, ये पत्थर को वो क्या करते हैं, एक मोची को दे देते हैं, और मोची लेता है और वो पत्थर से पीट पीट के जूता बनाने लगता है, और वो पत्थर क्या रहता है, वो पत्थर रहता है शालिग्राम। तो एक दिन एक ब्राह्मण उस मोची के पास गुजर रहता है और वो बोलता है, उस मोची को देखता है और उसके हाथ में शालिग्राम देखता है और समझ जाता है अरे शालिग्राम को ये मोची जूता बनाने के लिए यूज कर रहा है, पागल हो गया है कि। तो फिर वो मांग बोलता है कि तू क्या कर रहा है, इस शालिग्राम से जूता बना रहा है। तो बोलता है कि मुझे तो पता नहीं था ये शालिग्राम है करके, बट मैं जूता बना रहा हूँ इससे, क्षमा कीजिए। तो ऐसे बोल के वो शालिग्राम को दे देता है उस ब्राह्मण को। तो फिर वो ब्राह्मण लेता है और ब्राह्मण लेके उसका पूरा अच्छे से पूजा करता है, तुलसी चढ़ाता है, सब कुछ चढ़ाता है, बट रात में उसको सपने में भगवान आते हैं और बोलते हैं कि मैं तुम्हारे पास खुश नहीं हूँ, मुझे उस मोची के पास छोड़ के आओ। तो फिर ब्राह्मण बोलता है क्या, मैंने क्या गलती किया है, आप मोची के पास कैसे रहेंगे, वो आपसे जूता बनवाता है। तो भगवान बोलते हैं कि नहीं, जूता तो बनाता है बट वो गीत गोविंद गाता है, गीत गोविंद गाते गाते वो जूता बनाता है, तो वो मेरे को चलेगा, बट गीत गोविंद के बिना मैं कहीं नहीं रह सकता। तो इतना जगन्नाथ जी को इतना प्रिय था, एक समय पे जगन्नाथ जी को ये गीत गोविंद इतना प्रिय हो गया था कि सारे पंडा सोचे कि इस गीत गोविंद को एक साड़ी में लिपित करते हैं
और भगवान को वो साड़ी पहनाते हैं, तभी जाके भगवान को आराम लगेगा, भगवान आराम से सो पाएंगे। तो फिर जयदेव गोस्वामी को बोला गया कि कृपया आप इसका डिक्टेशन कीजिए, यू डिक्टेट एंड दे विल इंस्क्राइब इट ऑन द साड़ीज। तो फिर जयदेव गोस्वामी डिक्टेशन करने लगे, तो डिक्टेशन करते करते तो वो इतने एक्सटेसी में आ गए कि खुद बेहोश हो गए, कि वो आगे डिक्टेशन करने के लिए वो सब टेलर्स बैठे हुए, कौन बताएगा और हम कैसे लिखेंगे, डिक्टेशन तो इनकम्प्लीट रह गया, साड़ी में तो प्रिंट नहीं हुआ, तो कैसे चलेगा। तो तभी एक ब्राह्मण आता है, एक काला कलर सांवला कलर का ब्राह्मण आता है और बोलता है मैं डिक्टेट करता हूँ। तो वो लोग बोलते हैं अरे तुम कैसे डिक्टेट करोगे, इसको पता तो जयदेव गोस्वामी को है, जयदेव गोस्वामी नोज व्हाट इज गीत गोविंद, हाउ विल यू डिक्टेट। तो देन फिर वो बोलता है कि चिंता मत कीजिए, मैं उसका बड़ा भाई हूँ, माय नेम इज कृष्णदेव, आई विल डिक्टेट। तो ऐसे वो डिक्टेट करते हैं, और डिक्टेट करते तो स्वयं भगवान आए हुए रहते हैं और वो डिक्टेट करते हैं, और फिर ऐसे 12 साड़ियों के ऊपर लिपित होता है गीत गोविंद और जगन्नाथ जी को पहनाया जाता है, एक गंदा होता है तो दूसरा पहनाया जाता है, इतना प्रिय था गीत गोविंद। तो एक बार क्या होता है कि कुछ पंडा लोग साजिश करते हैं, दे मेक अ प्लान एंड दे से दैट व्हाई दिस गीत गोविंद इज सॉन्ग इन फ्रंट ऑफ लॉर्ड सो एवरी डे, व्हाई इट इज सो इम्पोर्टेंट, विल स्टॉप इट। तो ऐसे सोच के उन्होंने स्टॉप कर दिया गीत गोविंद को गाना, स्टॉप कर दिया। एंड व्हेन दे स्टॉप्ड इट वन डे, व्हेन जब जगन्नाथ जी का पट खुला तो देखे कि जगन्नाथ जी का कपड़ा फटा सब फटा हुआ है और कांटे लगे हुए हैं, तो सारे पांडे पूरे डिस्टर्ब हो गए, सोचे कि क्या हो गया जगन्नाथ जी को, ऐसे कैसे हो गया, हाउ इट हैज हैपेंड लाइक दिस। तो फिर जगन्नाथ जी फिर जब राजा को पता चला, राजा बोले कि मैं सारे पांडव को मृत्यु दंड दूंगा, ऑल द पांडास दे विल बी गिवन डेथ पनिशमेंट, दे आर नॉट सर्विंग लॉर्ड प्रॉपरली। तो सारे पांडा डर गए और बोले कि कैसे कैसे होगा, हमने क्या ये कर दिया। तो सब जगन्नाथ जी से प्रार्थना करने लगे, हे जगन्नाथ हमारे जीवन का रक्षा कीजिए, हमने क्या गलती किया। तो फिर जगन्नाथ जी राजा के सपने में आते हैं और बोलते हैं कि राजा इन पांडवों का गलती नहीं है, बट इन लोगों ने मेरे सामने गीत गोविंद गाना बंद कर दिया है, इसीलिए मैं क्या करता हूँ, एक दूर में एक मालिका बेटी रहती है जो कि गीत गोविंद गाते रहती है, और उसका गीत गोविंद सुनने के लिए मैं वहां जाता हूँ, और जब आप सुबह पट खोलते हो तो मुझे भाग भाग के वापस आना पड़ता है, तो कांटों से लग के मेरा कपड़ा फट गया है और मेरे ऊपर कांटे लगे हैं, मेरे ऊपर मिट्टी लग गया है और मुझे वापस आना पड़ता है, तो क्यों आप लोगों ने गीत गोविंद बंद कर दिया है। तो फिर राजा बोलता है कि नहीं, अभी से फिर से गीत गोविंद शुड बी रीस्टार्टेड। तो ऐसे भगवान जगन्नाथ जी को गीत गोविंद जो था बहुत पसंद था। एक आखिरी चीज मैं बताता हूँ गीत गोविंद के बारे में, फिर हम अंत करेंगे। एक मुस्लिम सोल्जर था जो कि गीत गोविंद सीखना चाहता था, वो अल्लाह अकबर करता रहता था और उसको इच्छा होता था कि अरे मैं थोड़ा गीत गोविंद सीख जाऊं। तो वो जयदेव गोस्वामी के पास आता है और बोलता है कि प्लीज कृपया मेरे को गीत गोविंद सिखाइए। तो फिर जयदेव गोस्वामी बोलते हैं अरे तुम तो मुस्लिम हो, तुम्हें तो नमाज करना चाहिए, तुम गीत गोविंद सीख के क्या करोगे। तो फिर वो मुस्लिम सोल्जर बोलता है कि ये क्या है, मैं तो रूह हूँ, मैं आत्मा हूँ, मैं इस शरीर के साथ क्या है, मैं शरीर से तो मुसलमान हूँ बट जगन्नाथ जी का मैं भक्त हूँ, तो आप मेरे को गीत गोविंद सिखाइए। तो फिर जयदेव गोस्वामी बहुत खुश हो जाते हैं उसके उत्तर से, बोलते हैं कि हाँ ये तो बहुत ही अच्छा चेतना में है, सो आई विल टीच हिम गीत गोविंद। तो वो सिखाते हैं गीत गोविंद सिखाते हैं, और फिर वो सोल्जर बोलता है कि मैं कब गाऊं ये गीत गोविंद, जब मैं युद्ध कर रहा रहता हूँ तो मैं कब गाऊं। तो फिर जयदेव गोस्वामी बोलते हैं जब आप लड़ रहे रहते हो, जब एक सोल्जर से लड़ते हो और तब दूसरे सोल्जर के पास जाने वाले हो रहते हो, तभी उसके बीच में आप गाना, और जब आप गाते हो तब क्या करना, थोड़ा पीछे हो जाना घोड़े में। तो वो पूछता है क्यों पीछे हो जाओ, वो बोलता है कि अगर आप, क्योंकि जहां पे भी आप गीत गोविंद गाते हैं वहां पे जगन्नाथ जी स्वयं उसको सुनने आते हैं, तो आप उनको जगह देना पड़ेगा घोड़े के ऊपर, तभी जाके तो जगन्नाथ जी बैठेंगे। तो फिर वो बोलता है सही में सही बात है। तो फिर जब वो युद्ध करने जाता है
युद्ध में वो गीत गोविंद गाने के लिए वो लड़ता है, और लड़ने के बीच में वो गीत गोविंद गाने लगता है, फिर वो भूल जाता है घोड़े में पीछे होने के लिए, और तभी सडनली उसको महसूस होता है कि कोई उसको पीछे धकेल रहा है, पीछे धकेल रहा है, और सिर्फ पीछे धकेल नहीं रहा है, उसने जो घोड़े का लगाम भी पकड़ा हुआ है वो भी ढीला हो रहा है। इसका मतलब कोई दूसरा आके उसको लगाम को पकड़ा है, इसका मतलब स्वयं जगन्नाथ जी जाके उस रथ में उस घोड़े में बैठ गए हैं और उस घोड़े का लगाम पकड़ लिए। इतना प्रिय था जगन्नाथ जी को गीत गोविंद। तो सो ये है जगन्नाथ जी के अनगिनत अनगिनत लीलाएं। जगन्नाथ जी अपने भक्तों के प्रति और भक्तों के भक्ति के प्रति इतने आकर्षित रहते हैं, इसलिए श्रीमद् भागवतम में एक बहुत सुंदर कथा, एक सुंदर श्लोक है जिसमें कि जगन्नाथ, जिसमें कि भगवान बोलते हैं कि साधवो हृदये तु मह्यम, साधुनाम हृदयम तु हम, मदन्यते न जानाति नाहम तेभ्यो मनालोके, कि मैं साधुओं के हृदय में रहता हूँ और साधु मेरे हृदय में रहते हैं, मैं उनके अलावा कुछ जानता नहीं हूँ ना ही वो मेरे अलावा कुछ जानते हैं। और वही चीज है भगवान जगन्नाथ जी के भक्तों के बारे में, तो जगन्नाथ जी के भक्त उनके हृदय में रहते हैं और भक्तों के हृदय में जगन्नाथ जी विद्यमान रहते हैं। तो उस वैसे हमें भक्त बनने का प्रयास करना चाहिए, जगन्नाथ जी का भक्त। और मैं पुनः ऑर्गेनाइजर्स को धन्यवाद देता हूँ कि वो आप लोगों को ये अपॉर्चुनिटी दे रहे हैं जगन्नाथ जी के, क्योंकि भक्त बनने के लिए सबसे प्रथम चीज क्या है, हमें श्रवण करना पड़ेगा। वी हैव टू हियर, इफ यू वॉन्ट टू लव समवन देन यू हैव टू हियर अबाउट हिम। सो वी वॉन्ट टू इंक्रीज आवर लव फॉर लॉर्ड जगन्नाथ, सो टू इंक्रीज you have to hear about Lord Jagannath, and they are giving you a wonderful opportunity to hear about Lord Jagannath, to hear about his devotees, hear about his pastimes, hear about his festivals. So I congratulate all of you and I thank the organizers. Hare Krishna, Jai Jagannath. Jai Jagannath. Hare Krishna, Jai Jagannath. Jai Jagannath. Hare Krishna. हरे कृष्ण प्रभु, am I audible? Yeah, yes, Prabhu. Yes, Prabhu. So at the end, we have a segment where the participants can ask some doubts or questions if they have within the class. So I would request you to be with us for a little more time so that our participants can get their questions cleared. Yes, sure. So I request Soman to let people who will raise their hand, they can raise questions. Hare Krishna, bro. Am I audible? Yes, bro. Prabhu ji, आपने एक कथा बताया गीता पंडा का. Yeah, yes. हाँ, तो गीता पंडा की कथा में प्रभु जी आपने जैसे बताया कि उनकी जो वाइफ होती है वो भगवत गीता के स्टैंजास को अपने हाथों से पेन से कट कर देती है, तो ये एक प्रकार का अपराध हुआ शायद, मतलब भगवत गीता के प्रति। और गीता पंडा जो है, गीता पंडा भगवान के परम भक्त रहते हैं, तो फिर जैसे कि आपके कथा में हमें पता चला, ऐसा कैसे कि भगवान ने गीता पंडा की वाइफ को अपना दर्शन दिया, उनके दरवाजे के सामने आए, उनको जो है इतना भोजन लाके अन्न लाके दिया, तो ऐसा कैसे कि भगवान का दर्शन गीता पंडा की वाइफ को प्राप्त हुआ बट गीता पंडा जी भगवान का वहां पे साक्षात दर्शन नहीं कर पाए? सो इज इट नॉट कि भगवान जो है, भगवान एक उनके प्रति कृपालु है जो मतलब जो अपराधी हैं भगवान के, और उनके खुद के भक्तों को दर्शन नहीं मिल रहे? या सी एक्चुअली इट्स अ वेरी ब्यूटीफुल क्वेश्चन दैट यू हैव आस्क्ड। एक्चुअली लॉर्ड भगवान जब जगन्नाथ जी आते हैं तो वो गीता पंडा के वाइफ को क्यों दर्शन देते हैं? क्योंकि वो जो गीता पंडा के वाइफ रहती हैं वो अपने हस्बैंड का सेवा कर रही रहती है। सो लॉर्ड इज ऑलवेज इंक्लाइन टू डिवोटीज ऑफ हिज डिवोटी।
तो भगवान आदि पुराण में अर्जुन जी से बोलते हैं कि हे अर्जुन, जो बोलता है कि मैं आपका भक्त हूँ, मैं आप वो मेरा भक्त नहीं है। आप बोलेंगे अरे प्रभु जी, हम तो जगन्नाथ, हम तो भगवान के भक्त बनना चाहते हैं, और भगवान बोल रहे हैं कि जो मेरा भक्त है वो मेरा भक्त नहीं है, तो कौन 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 उनका भक्त है? तो फिर भगवान आगे बोलते हैं, भगवान बोलते हैं कि जो मेरे भक्तों का भक्त है वो मेरा भक्त है। तो वी शुड ट्राई टू बिकम डिवोटीज ऑफ लॉर्ड, लाइक दैट इज वाई वी एक्सेप्ट गुरु, दैट इज वाई वी एक्सेप्ट आचार्यस, क्योंकि हम किसी भक्त के पद चिन्हों पर चल के भगवान का सेवा करना है, वो सेफ है। अभी जगन्नाथ जी आपको कुछ बोल देंगे और आप नहीं कर पाए तो अपराध होगा, बट कोई भक्त आपको बोलेगा तो एटलीस्ट भक्त को तो आप क्लैरिफाई कर सकते हैं ना कि प्रभु जी इतना टाइम है मेरे पास, इतना टाइम नहीं। जगन्नाथ जी के साथ आप थोड़ी क्लैरिफाई करते हुए बैठेंगे। तो इसीलिए हमेशा देखा गया है कि भगवान हमेशा अपने भक्तों के भक्तों को ज्यादा प्रिफरेंस देते हैं अपने भक्तों से। तो भगवान हमेशा चाहते हैं कि हम उनके भक्तों को फॉलो करें। इसलिए भगवान भागवत में बोलते हैं कि आचार्य माम अभिजानियाम, कि जो आप समझिए कि जो आचार्य है वो मेरे से अभिन्न है। इसका मतलब आज आप इसीलिए आप देखेंगे कभी इस्कॉन के मंदिर में जाएंगे तो हम गुरु का वर्शिप करते हैं या प्रभुपाद जी का वर्शिप करते हैं। क्यों? क्योंकि जब हम उनको उनका आदर करते हैं तो भगवान बहुत प्रसन्न होते हैं। जैसे इंग्लिश में कहावत है, इफ यू लव मी लव माई डॉग। सो दिस इज English saying which will not exactly apply, but if you want to apply it in our practice of bhakti also, we should try to follow the devotees of Lord, then only we will be able to become better devotees. और वही चीज गीता पंडा के पत्नी कर रही रहती है, वो गीता पंडा का सेवा कर रही रहती है। तो इसीलिए भगवान उनको पहले दर्शन देते हैं। और एक कथा भी आता है कि जब, जैसे मैंने जयदेव गोस्वामी का कथा बताया आपको, तो एक बार वही होता है, एक बार जयदेव गोस्वामी कुछ लिखना चाहते हैं और उनके मन में डाउट रहता है कि क्या मैं ये लिखूं या ना लिखूं। तो फिर वो ऐसे सोचते हुए वो स्नान करने चले जाते हैं और फिर तभी भगवान जयदेव गोस्वामी का रूप लेके आते हैं, पद्मावती को दर्शन देते हैं, पद्मावती के हाथ से प्रसाद खाते हैं और जो डाउट जयदेव गोस्वामी को रहता है उसको कंप्लीट करके जाते हैं। तो यहाँ पे भी सेम चीज होता है, वो भगवान आते हैं और पद्मावती को दर्शन देते हैं, जयदेव गोस्वामी को नहीं। इसका मतलब क्या है कि हमेशा भगवान अपने भक्तों के भक्तों का भक्तों को प्रिफर करते हैं, ना कि अपने भक्तों को। ऐसे नहीं कि भगवान भक्तों को प्रिफर नहीं करते, बट हमारे लिए भगवान अपने लीलाओं के द्वारा एक एग्जाम्पल सेट कर रहे हैं कि यू ट्राई टू बिकम डिवोटीज ऑफ माई डिवोटीज, यू ट्राई टू बिकम सर्वेंट्स ऑफ माई डिवोटीज, देन यू विल गेट माई मर्सी। तो उसी तरह से हम भी जगन्नाथ जी के भक्तों के भक्त बनने का हमें प्रयास करना चाहिए। जैसे आपके कोई गाइड होंगे, कोई मेंटर होंगे, तो उनको फॉलो करने का प्रयास कीजिए। मत सोचिए कि हम डायरेक्टली जगन्नाथ जी के भक्त बन जाएंगे और हम महान भक्त बनेंगे, ऐसा नहीं है। हमें एक अच्छा भक्त बनने का प्रयास करना चाहिए और भक्तों को फॉलो करना चाहिए। तो ये मेरा उत्तर होगा। और जो अपराध का बात आपने बताया, वो एक तरीके से अपराध गुस्से में करते हैं, बट फिर भी उनके मन में, उनके हृदय में जगन्नाथ जी के प्रति, भगवान कृष्ण के प्रति और गीता के प्रति आदर रहता है। वो सिर्फ बोलते हैं ना, लाइक वर्ड्स वर्ड्स टोल्ड इन टेंशन शुड नॉट बी टेकन एज इंटेंशन, जैसे अंग्रेजी में कहावत आता है, वर्ड्स सेड इन टेंशन शुड नॉट बी टेकन एज वंस इंटेंशन। सो वी शुड नॉट टेक इट एज द इंटेंशन ऑफ द वाइफ ऑफ गीता पंडा। Like that. Yes, bro. Thank you very much, bro. Alex. Prabhu ji, next question हमारे साथ ऋषभ, वो पूछेंगे आपसे। Yes, yes. हरे कृष्णा bro. Yes, yes, yes. ऋषभ पूछिए। प्रभु, उनके वो गजपति महाराज वाला स्टोरी में, जब उनके मंत्री ने गजपति महाराज का हाथ काट दिया था, तो उन्होंने भगवान के एक भक्त को हर्ट किया ना, तो उनको कुछ पनिशमेंट मिला क्या? नहीं, बिकॉज वो तो गजपति महाराज का इच्छा था कि मेरा हाथ काटे हो, वो प्लानिंग तो उनका ही था। तो ही जस्ट बिकेम द पार्ट ऑफ द प्लान, द मिनिस्टर बिकेम द पार्ट ऑफ द प्लान, सो दैट्स व्हाई ही डजंट डिजर्व एनी पनिशमेंट। ही वाज रादर वांटिंग टू सर्व महाराज, वो तो उनको भूत से बचाने के लिए गए थे, उनको क्या पता था कि भूत राजा ही है और उनका हाथ ही आ रहा है करके।
तो दैट्स वही, तो भगवान भगवान कभी भी भगवान हमेशा इंटेंशन देखते हैं, हमारा इंटेंशन क्या है, एक एक्टिविटी के पीछे हमारा इंटेंशन क्या है. सो वी शुड ट्राई टू सी दैट एवरी एक्टिविटी दैट वी आर डूइंग इंटेंशनली हम भगवान को प्रसन्न करें, भक्तों को प्रसन्न करें, भगवान का सेवा करें इंटेंशनली. कोई इंसिडेंटली अगर एक्सीडेंटली कुछ हमसे गलती हो जाता है तो भगवान क्षमा करने के लिए हमेशा रेडी है, बिकॉज कृष्णा इज वेरी मर्सीफुल, जगन्नाथ जी इज इवन मोर मर्सीफुल, पतित पावन जगन्नाथ, इसीलिए उनका फ्लैग उड़ता रहता है कि टू शो दैट लॉर्ड इज पतित पावन. यस प्रभु, आई होप ऋषभ प्रभु मैंने आपके प्रश्न का उत्तर दिया. यस प्रभु, थैंक यू प्रभु. हरे कृष्णा. हरे कृष्णा प्रभु जी. अभी और एक जन हमारे साथ, जितेंद्र महापात्रा. यस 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 जितेंद्र. ठीक है जितेंद्र, मिस्टर जितेंद्र इज नॉट रेस्पोंडिंग, सो वी कैन मूव टू रक्षित सुतार. ओके. हरे कृष्ण प्रभु जी. यस यस रक्षित बोलिए. आप हमें वो विरक्त का मतलब बता सकते हैं क्या? अच्छा ओके. वो आपने चैट में भी पूछा था. एक्चुअली विरक्त का मतलब है वन हु इज डिटैच्ड. जैसे जैसे जयदेव गोस्वामी भौतिक जीवन से बहुत विरक्त थे. ही वाज डिटैच्ड फ्रॉम लाइक नॉर्मल एंजॉयमेंट ऑफ लाइफ. जैसे आजकल के समय में जो डेफिनेशन है ना एंजॉयमेंट का, वाइन वुमेन वेल्थ, उस सब चीजों से वो ही वाज क्वाइट अवे. ही हैड नो डिजायर्स फॉर दोज काइंड ऑफ एंजॉयमेंट्स. रादर ही वाज वांटिंग टू प्लीज. He was wanting to become a devotee of Lord. तो वो है विरक्त का मतलब. Thank you. हरे कृष्णा. तो जी एक लास्ट क्वेश्चन रेज करेंगे वेद प्रकाश. यस यस. हरे कृष्णा बाबू जी. यस यस वेद प्रकाश जी. हरे कृष्णा. सर बाबू जी, जैसे आपने बताया कि गजपति महाराज का हाथ जो मंत्री जी ने काट दिया था और उनका हाथ एक गार्डन में उन्होंने लगा दिया था और वहां से एक पेड़ निकला था जिसमें बहुत सुंदर फूल खिल रहा था और उसे भगवान जगन्नाथ जी ने चोरी कर लिया था. यस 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 सही सुना सर. तो सर प्रभु जी, जो उत्सव उसके लिए बनाया जाता है, क्या उस उत्सव का नाम और एक बार बता सकते हैं क्या? दैट इज दमना चोरी उत्सव, दायना चोरी उत्सव या दमना चोरी उत्सव. धन्यवाद प्रभु जी. हरे कृष्णा. हरे कृष्णा. तो प्रभु जी, इसके साथ हम सारे क्वेश्चंस आई गेस सबका क्लियर हो गया होगा, डाउट्स एंड क्वेश्चन. प्रभु जी, पूरे परीक्षित टीम और परीक्षित फैमिली की ओर से हम आपको धन्यवाद कहना चाहेंगे कि आपने इतना बहुमूल्य समय दिया आपका और भगवान के बारे में, प्रभु जगन्नाथ के बारे में इतनी सारी अच्छी कथाएं बताई. हरे कृष्णा प्रभु. हरे कृष्णा. थैंक यू वेरी मच परीक्षित इनकॉर्पोरेशन एंड स्पेशली योगेश प्रभु जी. अभी लास्ट में सारे पार्टिसिपेंट्स को मैं ये बोलना चाहूंगा कि प्रभु जी के लिए हम लोग लास्ट में 3 times हरिबोल करके चैंट करेंगे. मैं रिक्वेस्ट करूंगा सोमान से कि वो अनम्यूट करे माइक सबके लिए. बोलेंगे हरिबोल और मैं आशा करता हूँ ऐसे ही आप जुड़े रहें परीक्षित इनकॉर्पोरेशन से और वो आपको और जगन्नाथ जी के करीब लाते रहेंगे और आपको भक्ति और आपका जीवन और बेहतर होता जाएगा. धन्यवाद प्रभु. हरे कृष्ण. हरे कृष्ण.